हेलो फ्रेंड, तो आज के इस वीडियो में आपको मिक्सर को रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो आज हमारे पास जो मिक्सर रिपेयरिंग के लिए आया है, इसमें से बहुत आवाज़ आ रही थी। तो इस आवाज़ को हमने बंद कैसे किया, तो चलिए उसके बारे में जान लेते हैं। तो पहले मैं इस कपलर को 2 स्क्रूड्राइवर की मदद से निकाल लूँगा और फिर हम इसे नीचे की साइड से ओपन कर लेंगे। इसके ऊपर के साइड में जो ओवरलोड स्विच है, हम उसके दोनों वायर को निकाल लेंगे। तो मैं दोनों वायर यहाँ से निकाल लेता हूँ। उसके बाद हमें जो ये आवाज़ की प्रॉब्लम आ रही थी, ये बुशिंग की वजह से आती है। तो यहाँ पे मिक्सर के अंदर 2 तरह की बुशिंग होती है, एक ऊपर के साइड में, एक नीचे की साइड में। तो चलिए मैं मेरे बटन्स के वायर को निकाल लेता हूँ। यहाँ पे आपको वायर ठीक से निकालनी है, कौन सी वायर कहाँ पे थी आपको कन्फ्यूजन ना हो जाए। वैसे तो मैं आपको लास्ट में बता ही दूंगा। तो मैं ये चारों स्क्रू को यहाँ से निकाल लेता हूँ। इन चारों स्क्रू को निकालने के बाद हमारी जो मोटर है वो बाहर आ जाएगी। तो यहाँ पे हम अपने मिक्सर की जो मोटर है उससे बाहर निकाल लेते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि कौन सी वाली बुशिंग यहाँ पे ख़राब हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं इस बुशिंग में बहुत ज़्यादा प्ले हो चुका है, आपको पास से भी दिखाई देगा, बहुत ही ज़्यादा प्ले हो चुका है। इसकी वजह से ये जो नॉइज़ का प्रॉब्लम आ रहा था, ये इसी बुशिंग की वजह से आता है। ज़्यादा करके तो ऊपर की बुशिंग जाती है, लेकिन अगर आप इसे टाइम पे चेंज ना करें तो नीचे की बुशिंग है वो भी ख़राब हो जाती है। तो पहले हम इसे ओपन कर लेते हैं। तो हम इसे अभी बाहर के साइड में निकाल लेंगे। और यहाँ पे हमारा जो आर्मेचर है वो भी बाहर आ चुका है। मैं आपको एक और बार दिखा देता हूँ यहाँ पे लगा के। तो गाइस हमारे आर्मेचर में भी बहुत सारे क्रैचेस पड़ चुके हैं। ये बुशिंग ख़राब होने की वजह से ये आर्मेचर को धीरे धीरे ख़राब करने लग जाती है। ये आप देख सकते हैं, इसमें बहुत ही ज़्यादा गैप हो चुका था। अगर थोड़े दिन और चलती तो ये आर्मेचर भी हमारे काम में नहीं आता। तो मैं नीचे की बुशिंग भी आपको याद दिखा देता हूँ। ये ब्रश के नीचे जो है वो बुशिंग है। तो चलिए हम ये वाली बुशिंग को अभी निकाल लेते हैं। तो मैं इसे ड्रिल की मदद से निकाल लूँगा। इसमें रिबिट लगे हुए होते हैं, हम उन्हें तोड़ देंगे। तो ये तीनों रिबिट यहाँ से मैं निकाल लूँगा। तो रिबिट तो यहाँ पे निकल चुके हैं। तो ठीक है, थोड़ा और कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे मैंने अपने रिबिट भी निकाल लिए। ये पुरानी वाली बुशिंग है और इसकी पैकिंग है। और यहाँ पे मैं नई वाली बुशिंग और उसकी पैकिंग भी लेके आ चुका हूँ। तो चलिए आर्मेचर में बुशिंग को लगा के देख लेते हैं। ये पुरानी वाले में आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा गैप हो चुका था। तो नई वाली बुशिंग हमें एकदम टाइट वाली तो नहीं मिली, लेकिन इसके लिए चल जाएगी, ऐसी वाली मिल चुकी है। क्योंकि इसने आर्मेचर को भी बहुत तरीके से ख़राब कर दिया था। तो इसमें गैप कम है, तो हम इसी को डाल देंगे अभी। तो इसको लगाने के लिए हमको स्क्रू मिल जाते हैं 3। रिबिट हमें प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं इसे लगा दूंगा और इसके जो साइड में कॉटन है उसके अंदर हम ऑयल को डाल देंगे, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा दिन तक वह टिक रहेगी। तो मैं ऊपर की पैकिंग को भी लगा देता हूँ। और इसमें हम ये तीनों स्क्रू को लगा के नीचे की साइड से चाकी लगा देंगे। और इसके पीछे की साइड से हम इसे स्क्रू से टाइट कर देंगे। तो
मैं इन तीनों स्क्रू को यहाँ पे पैक कर देता हूँ अभी। तो यहाँ पे मैंने इन तीनों स्क्रू को लगा दिया है। और ऊपर के साइड में आपने नीचे के साइड में देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉल होता है, आपको उसे ठीक से लगा देना है और हम इसको अभी यहाँ से फिट कर देंगे। तो चलिए फाइनल पैकिंग का समय आ चुका है। यहाँ पे मोटर भी मैंने ठीक से पैक कर दी है। अब हम इसे बॉडी में लगा देते हैं। बॉडी में लगाना तो सिंपल है, जैसे आपने ओपन किया था वैसे अब इसे बॉडी में लगा देंगे वापस। इसके ऊपर के कवर को भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। और कपलर को भी यहाँ पे हम प्रेस कर देंगे। और अब हम इसे उल्टा करके जो हमने 4 स्क्रू निकाले थे पीछे की साइड से उन्हें भी हम लगा देंगे, जिससे मोटर वहाँ पे एकदम फिक्स हो जाएगी। यहाँ पे जो ये 3 वायर है ये स्पीड की होती है, जिससे हम मीडियम, हाई और लो पे कर सकते हैं। और ये एक जो वायर होती है ये हमारे ओवरलोड स्विच को जाती है। तो मैं आपको यहाँ पे कनेक्शंस भी दिखा दूंगा। ये हमने मेन सप्लाई के वायर ले लिए। इसके अंदर जो ग्रीन वाला पॉइंट है वो अर्थिंग पॉइंट होता है, और रेड और ब्लैक जो है वो मेन सप्लाई के पॉइंट होते हैं। उसमें से जो ब्लैक पॉइंट होता है वो भी ओवरलोड को ही जाता है। तो चलिए मैं पहले अपने जो स्पीड की वायर थी तीनों उनको कनेक्ट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं तीनों स्पीड की जो वायर थी मैंने आपको पहले बताई थी, वो तीनों वायर यहाँ पे हम कनेक्ट कर देंगे। तीनों वायर आपको एक ही लाइन में लगानी है, और बीच में जो पॉइंट होता है उसमें जो मेन सप्लाई की वायर होती है वो आती है। तो आपको यहाँ से जब कनेक्शन निकालते हैं तो ध्यान से देखना है, ताकि आपको लगा दे रहा है कोई कन्फ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दिए तीनों वायर, आप देख सकते हैं। अब 2 जो वायर थी हमारी वो हम ओवरलोड स्विच को लगा देंगे। उसमें से एक जो है वो मेन सप्लाई की वायर होगी, और एक वाली वायर जो है वो दूसरे कनेक्शन में से आती है। मैं आपको यहाँ पास से दिखा देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं जो मैं वायर लगा रहा हूँ नीचे के पॉइंट में से आ रही है, बॉडी में से। और ये एक वायर जो है मेन सप्लाई की होती है। चलिए यहाँ पे हमारा मिक्सर जो रिपेयर हो चुका है, फाइनल टेस्टिंग कर लेते हैं। और यहाँ पे हमारा मिक्सर ओके हो चुका है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।